दोस्तों, नज़ला, खांसी, जुकाम जब भी मौसम बदलता है लोग इससे परेशान हो जाते हैं। तो इसको दूर करने के लिए एक बहुत ही बढ़िया नुस्खा है और घर में इसको कोई भी खा सकता है, बच्चा भी खा सकता है। बहुत ही बढ़िया और बहुत ही जायकेदार नुस्खा है। इसमें आपको 1 चम्मच शहद में 2 या 3 किशमिश डाल लेनी है और 15-20 मिनट के बाद या आधे घंटे के बाद आपको उसे खूब चबा चबा कर शहद के साथ ही खा लेनी है और आप देखना ये समस्या एकदम से खत्म हो जाएगी इंशाल्लाह। स्वास्थ्य संबंधी ऐसी ही जानकारी पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, फॉलो कीजिएगा, मेरी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। धन्यवाद।